हे गाइस बैक विद वीडियो। गाइस मैं आपको बताना चाहता हूँ ये मेरे चैनल में सेकंड अनबॉक्सिंग वीडियो है। सो आज हम लोग Redmi Note 4 का अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। पहले मैं माफी मांग लेता हूँ कि मेरा कैमरा क्वालिटी उतना अच्छा नहीं है, इसलिए मुझे माफ कर दीजिएगा। तो गाइस जो मेरा फोन है वो 4GB रैम और 64GB का है, ठीक है। तो गाइस पहले इसका फोन के बारे में सब कुछ जान लेते हैं। तो गाइस ये डुअल सिम है, हाइब्रिड सिम है, एक SD कार्ड और एक सिम या फिर दो सिम। Qualcomm Snapdragon 625 ऑक्टा का प्रोसेसर है, 13.9 सेंटीमीटर 5.5 डिस्प्ले है और 13 मेगापिक्सल रियर कैमरा है पीछे और 5 मेगापिक्सल सामने। फिंगरप्रिंट सेंसर आप सभी को मालूम होगा और 4100 mAh का बैटरी है, ठीक है। तो गाइस चलिए इस बॉक्स को हम लोग पहले खोल लेते हैं, ठीक है। बॉक्स का ऊपर में एक 4 लिखा हुआ है, ठीक है, क्योंकि Redmi Note 4। तो हम लोग क्या कर लेते हैं, फोन का एक फर्स्ट ऑफ ऑल साइड में कर लेते हैं, ठीक है। और यहाँ पे जैसे आप लोग देख पा रहे हैं कुछ कार्ड्स दिया है, मीन्स वारंटी कार्ड और वो सब, मीन्स इस फोन के बारे में सब कुछ आप लोग पढ़ सकते हैं, मुझे कोई जरूरत नहीं है। और यहाँ पे जो एडेप्टर है चार्जर, इसको हम लोग खोल लेते हैं। और इसका जो केबल है गाइस, केबल इसका बहुत छोटा दिया है, मैं आप लोग दिखा देता हूँ। इसको खोल लेते हैं पहले, ठीक है। इसको खोल लेते हैं और देखिए गाइस केबल मीन्स काफ़ी छोटा दिया, उतना थोड़ा सा और ज़्यादा होता तो अच्छा होता। देखिए बहुत छोटा दिया, ठीक है, कोई बात नहीं। और गाइस यहाँ पे देखिए जो सिम इजेक्टर है, क्योंकि हाइब्रिड सिम है, ठीक है, तो सिम इजेक्टर हम लोग साइड में कर देते हैं। अभी फ़ोन में देखिए यहाँ पे होल है, यहाँ पे आप लोग प्रेस करेंगे, इसमें हम लोग बाद में आते हैं, ठीक है। तो गाइस क्या कर लेते हैं, मैं फ़ोन को पहले बूट कर लेता हूँ। तो गाइस इस फ़ोन को बूट होने दे देते हैं। हाँ तो गाइस जब तक फोन बूट हो रहा है तब तक मैं आपको समझा दूं। तो गाइस यहाँ पे जो पिन है, यहाँ पे आप लोग हेडफोन लगा सकते हैं 3.5 mm का, और यहाँ पे है आयर ब्लास्टर, ठीक है। साइड में चले जाते हैं गाइस क्यू वॉल्यूम अप वॉल्यूम डाउन, और ये है पावर बटन, ठीक है। नीचे आ जाते तो दो वेंटिकल्स है गाइस, बहुत जन सोचते हैं कि दोनों गाइस स्पीकर है, लेकिन एक तो माइक एक तो स्पीकर है, और बीच में जहाँ से आप लोग चार्ज कर सकते हैं चार्जर का पिन, ठीक है। साइड में है गाइस हाइब्रिड सिम स्लॉट, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, ठीक है। तो गाइस अब बात कर लेते हैं फोन का पीछे क्या है। तो गाइस फोन का पीछे कैमरा 13 मेगापिक्सल का और फ्लैश लाइट और ये जो फिंगरप्रिंट सेंसर है, तो मैंने पहले से फिंगरप्रिंट सेंसर सेट करके रखा है। आप लोग अपने हिसाब से अपना फिंगर देके सेटिंग्स पे आकर सेट कर सकते हैं, ठीक है। तो अब क्या कर लेते हैं, स्टिकर को हम लोग उखाड़ देते हैं, ठीक है गाइस। एक और बात गाइस, अगर आपको स्क्रीन और बैक आपको बचाना है, एक ज़रूर आप बैक कवर लीजिएगा और एक टेम्पर्ड ग्लास ज़रूर लगाइएगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं गाइस इस फोन का कैमरा का, ठीक है। हम लोग फर्स्ट ऑफ ऑल कैमरा ऑन कर लेते हैं, मैं अपना एडेप्टर ले लेता हूँ। तो गाइस इसमें थोड़ा सा शैडो आ रहा है, मुझे माफ कर दीजिएगा। तो एक तो फोटो ले लेते हैं, अब देख लेते हैं गाइस फोटो कैसा है। सो गाइस कैमरा में उतना अच्छा नहीं आ रहा है, लेकिन अगर आप लोग लीजिएगा नॉर्मली मींस आप लोग लीजिएगा फोटो तो अच्छा आएगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं इस फोन का 3 वेरिएशन है, ठीक है। एक 2GB 3GB और 4GB। जो कि 4GB है वो 64GB और जो 2GB 3GB वो 32GB का है, ठीक है। गाइस बात कर लेते हैं इसका प्राइस का। जो मेरा है 4GB का वो है गाइस 12,000 में आपको मिल जाएगा। जो 3GB का है 32GB का है और वो आपको मिल जाएगा 11,000 में। और जो 2GB और 32GB का है सेम है गाइस, वो आपको अंडर 10,000 में मिल जाएगा गाइस। तो यही सब बोलना चाहता था, आशा करता हूँ मेरा वीडियो आपको पसंद आएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस, बाय।